knowledge about Holocaust. Our today's topic is knowledge about Holocaust. What's Holocaust? Yesterday we read about Holocaust. Mass killing of Nazis under mass killing of Jews under Nazis is known as Holocaust. Mass killing of Jews, because Jews were the worst suffered under Nazis, is known as Holocaust. Knowledge about Holocaust. Second World War ended in 1945 and Germany got defeated in this war. You know when this war was started? 1939. Second World War ended in 1945 and in this war Germany got defeated. Phir Allied Powers ki jeet thi. Germany got defeated. इस वर्ल्ड वार फर्स्ट वर्ल्ड वार भी जर्मनी हारा है, सेकंड भी जर्मनी हारा है, ठीक है. नाउ द ज्यूज वांटेड टू टेल द वर्ल्ड दैट हाउ दे वर डिस्क्रिमिनेटेड इन नाजी जर्मनी. एज नाजीज बिकेम वीक आफ्टर द सेकंड वर्ल्ड वार, ज्यूज वांटेड टू टेल द वर्ल्ड हाउ दे वर डिस्क्रिमिनेटेड in Nazi Germany. Oh, they had to face cruel activities in Nazi Germany. Jews the pure world ko batana chahte the. But Nazi's officials, they distributed the petrol to their functionaries. Nazi's leaders distributed the petrol to their functionaries. Yesterday I've told you all, उन्होंने पेट्रोल बांटा अपने फंक्शनरीज को and ordered them to burn the official records. Nazi leaders distributed petrol to their functionaries and ordered them to burn the official records so that world could not know about what was happening in Nazi Germany with the Jews, so that world could not know about what was happening in Nazi Germany with the Jews. They destroyed all the evidences. Nazis destroyed all the evidences. But so many evidences were recovered. For example, ऐसा क्या मिला उन्हें. फॉर एग्जाम्पल डायरीज रिटन बाय पीपल एंड कैप्ट इन द मिल्क कैन एंड देन डग इन द अर्थ. Kept in the milk can and dug in the earth. These evidences showed about the mass killing of Jews in Nazi Germany. About the mass killing of Jews in Nazi Germany. These evidences are available in the museum. This created sympathies for those who faced all the cruelties. And embarrassment for those
who saw each and everything silently. I have told you, na, so many people, Aryan people, had sympathies with Jews, but they could do nothing because they were afraid from Nazis. And embarrassment for those who saw each and everything silently. And shameful act for those who did these. Shameful act for those who did these. Sympathies for those who faced all the cruelties. Embarrassment for those who saw each and everything silently. And shameful act for those who did all these cruel activities. Who saw, जिन्होंने चुपचाप देखा उन्हों के लिए embarrassment, and who did all these shameful act. So your chapter is completed. Here you have to learn the name of the German parliament, Reichstag. For one more question, Reichstag. Today I'm going to discuss the whole chapter. किसमें आपने क्या क्या पढ़ा. Then from tomorrow we will start again our PT1 syllabus for the first term. वही आपको first term में आना है. तो Reichstag. Parliament of, note down, Parliament of Germany, Parliament of France, body of a state general, Parliament of Russia, Duma, Parliament of Germany, Reichstag, Parliament of Germany, Reichstag. In this chapter, I'm going to tell you again the whole chapter, ek summary ki, quick revision, hum kehte hain, quick recap of this chapter. First, this chapter started with First World War. First World War se start hota hai. Germany got defeated in this war. Earlier Germany was at good position, overconfident ho gaya, and then when US entered the war, Germany lost this war, got defeated, and ruler Caesar Wilhelm fled to other country. Parliamentary parties of Germany came together and to frame a constitution for Germany on federal lines. They met at Weimar, so that's why their name was, as unka naam kya ban gaya, Weimar Republic. They came to be known as Weimar Republic. As they met at Weimar, so they came to be known as Weimar Republic. Different parliamentary parties met at Weimar, decided to frame constitution for Germany on federal lines. Kyunki ye Weimar mein mili, to iska naam ban gaya Weimar Republic. So Weimar Republic had to sign Treaty of Versailles with Allied powers. Allied powers ne Weimar Republic ko force kiya ki wo Treaty of Versailles sign kare, because Allied powers held Germany responsible for all the destruction they had suffered. All the countries suffered heavy losses, whether they were Allied or Central powers. Sabko loss hue the isme. UK ko loss hua, France ko, har country ko loss hua tha. So UK ne to bahut fast recovery ki thi from India, because India was the colony of UK. So har country ko loss hua. They held Germany responsible for this. Germany ko Weimar Republic then was ruling, was government jiski thi, that was of Weimar Republic. Germany mein government kiski thi? Weimar Republic. So Weimar Republic had to sign Treaty of Versailles with Allied powers. Ab us treaty ki terms aapko pata honi chahiye. 6 billion pound war fine Germany had to pay. Germany lost, ab aap lost wale points bata doge sare, 10th of its population, 13% of its territories, 26% coal, 75% iron. Number of soldiers of Germany also reduced. So this is about the terms of the Treaty of Versailles. All the terms were against the prestige of Germany, not in the favor of Germany. This was humiliating act made by
वेमरी पब्लिक, वेमरी पब्लिक को नवंबर क्रिमिनल्स भी कहा गया सिर्फ इसी बात के लिए कि उसने इस ट्रीटी को साइन क्यों किया। अब वेमरी पब्लिक आते ही अनपॉपुलर होना शुरू हो गई। व्हाई वेमरी पब्लिक बिकेम अनपॉपुलर इन इट्स बिगनिंग? फर्स्ट पॉइंट तो ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स, क्योंकि इसने कुछ आपको सारा नहीं बताना, फ्यू पॉइंट्स यू हैव टू राइट हियर कि ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स साइन की थी, ठीक है, कुछ भी बता दो। दिस वाज डिस्ग्रेस ट्रीटी, इट वाज द ह्यूमिलिएटिंग एक्ट मेड बाय वेमरी पब्लिक अगेंस्ट द प्रेस्टीज ऑफ जर्मनी, सो दैट्स व्हाई इट बिकेम अनपॉपुलर इन इट्स बिगनिंग। फाइनेंशियली क्रश्ड थी, पैसा ही नहीं था, तो वार फाइन देना था 6 बिलियन पाउंड, तो पैसा ही नहीं था, तो इट वॉज फाइनेंशियली क्रश्ड। सो एक तो ये रीजन आप बताओगे। नेक्स्ट आप बताओगे इकोनॉमिक क्राइसिस, ड्यूरिंग वेमर रिपब्लिक इकोनॉमिक क्राइसिस अकर्ड इन जर्मनी। इकोनॉमिक क्राइसिस केम इन होल वर्ल्ड आफ्टर द फर्स्ट वर्ल्ड वार, पूरे वर्ल्ड में आए थे। इयर्स ऑफ 1929 टू 1932 इन द होल वर्ल्ड केम टू बी नोन एज इयर्स ऑफ डिप्रेशन, ठीक है, ये याद रखना है, टेंथ तक ये टेंथ का भी क्वेश्चन है। एज जर्मनी वॉज द वर्स्ट सफरर, बिकॉज जर्मनी को तो कितना कुछ पे करना था, कॉइन देने थे कितने, तो जर्मनी वॉज द वर्स्ट सफरर। तो जर्मनी में इकोनॉमिक क्राइसिस की, जो हम कहेंगे पुअर कंडीशन होगी ड्यू टू इकोनॉमिक क्राइसिस, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ चुकी थी, तो जर्मनी में वैल्यू ऑफ करेंसीज ट्रिलियंस में डाउन चली गई, नॉट इन बिलियंस, नॉट इन मिलियंस, इट वैल्यू ऑफ करेंसीज केम डाउन इन ट्रिलियंस। पीपल कैरिड लो कार्ट फुल ऑफ करेंसीज टू बाय लोफ ऑफ ब्रेड, सोचो कितनी करेंसी की वैल्यू डाउन गई। यूथ टर्न टूवर्ड्स क्राइम एंड वर डूइंग क्रिमिनल एक्टिविटीज एज दे हैड नो जॉब्स। तो इन दिस वे इकोनॉमिक क्राइसिस के कारण भी वेमर रिपब्लिक बिकेम अनपॉपुलर इन इट्स बिगनिंग। फिर हम कहेंगे कि गोल्ड रिजर्व्स डिप्लीट होते जा रहे थे इन जर्मनी, बिकॉज केसर विलियम प्रॉमिस्ड दैट आफ्टर ही फोट द फर्स्ट वर्ल्ड वार बाय टेकिंग लोन्स, बट एंड ही प्रॉमिस्ड दैट आफ्टर वार ही वुड पे बैक द लोन्स इन द फॉर्म ऑफ गोल्ड, बट ही वॉज अनेबल, ही फ्लेड टू अदर कंट्री, वेमर रिपब्लिक हैड टू डू ऑल। People turned against Weimar Republic as gold reserves in Germany got depleted. On the other hand, हम कहेंगे Hitler was becoming popular. तो ये भी उसकी unpopularity का reason बना ना, कि Hitler was becoming unpopular. Hitler popular होता जा रहा था क्योंकि उसके promises, people liked his promises, people became his followers, and due to this reason Weimar Republic became unpopular. Weimar Republic के constitution में लोगों को defects दिखे। अभी तो ये newly built थी, उसे time भी नहीं दिया, तो उसके कॉन्स्टिट्यूशन में लोगों ने डिफेक्ट्स निकाल दिए, जबकि वो डिफेक्ट्स थे नहीं, वो एक डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी, हम कहेंगे कि रूल्स थे, प्रिंसिपल्स थे, जो कि आज की डेट में हम इंडिया में फॉलो भी करते हैं, बट लोगों को क्योंकि फेथ नहीं था इन डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, दे हैड फुल फेथ इन डिक्टेटरशिप, सो दैट्स व्हाई पीपल हैड नो फेथ इन वेमर रिपब्लिक, इट बिकेम अनपॉपुलर, ठीक है, अनपॉपुलर हो गई। एक तो आर्टिकल 48 उनको लगा कि प्रेसिडेंट के पास वास्ट पावर्स चली गई हैं, डिक्लेयर एमरजेंसी, ठीक है, तो उनको ऐसे लगा रूल बाय डिक्री, तो एक उनको लगा प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन आ गई है, तो दैट्स व्हाई पीपल टर्न्ड अगेंस्ट वेमर रिपब्लिक। तो आप इनमें से कोई भी पॉइंट्स अपने वे से लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपका आ जाएगा हु वाज हिटलर। हिटलर का बर्थ ऑस्ट्रिया में 1889 में हुआ। ही वाज फ्रॉम पुअर फैमिली, पुअर फैमिली को बिलोंग करता था, ऑस्ट्रिया का था, एंड हम कहेंगे कि ही वॉज एन ऑर्डिनरी सोल्जर इन जर्मन आर्मी, जर्मन आर्मी में सोल्जर था। ड्यूरिंग द फर्स्ट वर्ल्ड वार ही पार्टिसिपेटेड एज ऑर्डिनरी सोल्जर इन जर्मन आर्मी, एंड फर्स्ट वर्ल्ड वार के टाइम लेग फ्रैक्चर हुई तो ही वॉज इन हॉस्पिटल। तो हिटलर ने एक पार्टी बनाई 1919, हिटलर ने ज्वाइन की, बनाई नहीं ज्वाइन की, वर्कर्स पार्टी, लेटर इट केम टू बी नोन एज नेशनल सोशलिस्ट वर्कर्स पार्टी, ठीक है, एंड देन इट रीनेम्ड एज नाजी पार्टी, इसी का ही नाम नाजी पार्टी बन गया। तो हिटलर आस्क्ड द पीपल ऑफ जर्मनी दैट इफ ही वुड कम इन पावर ही वुड टुक देम आउट ऑफ द डिस्ट्रेस सिचुएशन, ही वुड डिनाउंस द टर्म्स ऑफ द ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स, उसने ऐसे वाले प्रोमिसेस लोगों से किए। पीपल कॉल्ड हिम मसीहा, मैसेंजर सेंट बाय गॉड, लोगों को उसके प्रोमिसेज इतने अच्छे लगे, लोग उसके फॉलोअर होते चले गए, लोगों ने उसे मैसेंजर तक कहा, सेंट बाय गॉड, लोगों ने कहा ये भगवान का भेजा हुआ दूत है, ये मैसेंजर है, मसीह है, हमें डिस्ट्रेस सिचुएशन से बाहर निकालेगा। तो हिटलर वॉज बिकमिंग पॉपुलर। अब
हिटलर की अच्छी पर्सनैलिटी थी जो एक पॉलिटिशियन की होनी चाहिए, एंड ही वॉज गुड स्पीकर ऑल्सो. पॉलिटिशियन हमेशा, हम भी अपना पॉलिटिशियन देखेंगे, हम अपने प्राइम मिनिस्टर को देखेंगे तो हमें होता है, चीफ मिनिस्टर को क्यों, हमें होता है कि वो उसकी पर्सनैलिटी अच्छी हो, और साथ में क्योंकि उसने पूरी नेशन को रिप्रेजेंट करना है, प्राइम मिनिस्टर ने, एंड चीफ मिनिस्टर पूरी स्टेट को रिप्रेजेंट करना है, तो हमें होता है पर्सनैलिटी भी अच्छी हो और गुड स्पीकर भी हो. उस गुड स्पीकर होना चाहिए पॉलिटिशियन. तो ठीक है, तो सेम एज सारी क्वालिटीज हिटलर में थी, ही हैड गुड पर्सनैलिटी एंड ही वॉज गुड स्पीकर ऑल्सो. गुड स्पीकर था सबसे पहले, तो पॉलिटिशियन का फर्स्ट के क्वालिटी यही है कि वो गुड स्पीकर होना चाहिए. ही वॉज गुड स्पीकर, ही न्यू हाउ टू अट्रैक्ट पीपल, उसे लोगों को भी अट्रैक्ट करना आता था, तो ये उसका एक प्लस पॉइंट बना. ठीक है, वैसे ही लोग उसे मसीहा मान चुके थे. हिटलर के प्रोमिसेस क्या थे, उसने कहा ही वुड डिनाउंस द टर्म्स ऑफ द ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स, इंडस्ट्रियल टाउन्स वापस लेके आएगा, ऐसे वाले प्रोमिसेस, सोल्जर्स को जॉब्स देगा, ही वुड गिव ब्राइट फ्यूचर टू द यूथ. तो यूथ तो उसका, यूथ कहते हैं फॉलोअर हो गया हिटलर का, तो इट मींस हिटलर के फॉलोअर्स बढ़ते गए, सोल्जर्स उसके फॉलोअर, पीपल उसके फॉलोअर, यूथ उसका फॉलोअर. तो फॉलोअर्स ऑफ हिटलर्स वर इंक्रीजिंग डे बाय डे एंड पीपल हैड नो फेथ इन वेमर रिपब्लिक. अनपॉपुलैरिटी ऑफ वेमर रिपब्लिक बिकेम द मेन रीजन फॉर द पॉपुलैरिटी ऑफ हिटलर. नेक्स्ट, हाउ ही केम टू पावर. अब पॉपुलर तो हो गया बट पावर में नहीं ना आया अभी. हाउ ही केम टू पावर, अब इसके लिए तो इलेक्शंस लड़ने थे. फर्स्ट जब इलेक्शंस हुए नाजी पार्टी को 1928 में, उसमें सिर्फ 2.6% वोट्स मिले. इन 1928 इलेक्शंस वर हेल्ड इन नाजी जर्मनी, इलेक्शंस वर हेल्ड इन जर्मनी, अभी नाजी जर्मनी नहीं बना क्योंकि नाजीज अभी पावर में नहीं आए. इलेक्शंस वर हेल्ड इन जर्मनी एंड नाजी पार्टी गॉट ओनली 2.6% वोट. एंड आफ्टर फोर इयर्स इन 1932 इलेक्शंस वर अगेन हेल्ड इन जर्मनी. This time Nazi party got 37% vote, largest votes. So that's why declared winner. President Hindenburg, the then president, अभी हमारी कंट्री में भी ऐसा ही है, लीडर ऑफ रूलिंग पार्टी जो भी होता है, he is appointed as prime minister by the president. या फिर अगर स्टेट का चीफ मिनिस्टर है तो he is appointed as chief minister by the governor. तो ऐसे ही है, सेम एज देयर के प्रेसिडेंट ने फिर रूलिंग पार्टी मेजोरिटी पार्टी के लीडर को बुलाया. कौन था वो, हिटलर. कॉल्ड हिम एंड ही वांटेड टू मेक हिम द चांसलर ऑफ जर्मनी जस्ट लाइक प्राइम मिनिस्टर. ठीक है, बट हिटलर तो ये सब कुछ चाहता ही नहीं था. ही डिड नॉट वांट टू वर्क अंडर रिस्ट्रिक्शंस. वो चाहता था वो फ्री, फ्रीडम मिले उसे अपनी. वो डिक्टेटर बनना चाहता था, पार्लियामेंट के अंदर रह के काम नहीं करना चाहता था. तो मिस्टीरियस फायर ब्रोक आउट इन पार्लियामेंट्री बिल्डिंग ऑफ जर्मनी. हिटलर ब्लेम्ड हिज एनिमीज, उसने कहा ये एनिमीज का काम है. एंड ही सेंट देम टू कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स. नो व्हाट्स कॉन्सेंट्रेशन कैंप, इट वॉज जस्ट लाइक अ जेल एंड सराउंडेड बाई इलेक्ट्रिकल वायर्स. ही सेंट हिज एनिमीज टू कॉन्सेंट्रेशन कैंप, सबको कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स भेज दिया. एंड देन अब उसने क्या क्या किया, ही पास्ड एन इनेबलिंग एक्ट. वी चेक इनेबलिंग एक्ट. हिटलर केम टू पावर में अगर बच्चे का इनेबलिंग एक्ट गायब है ना तो उसको नंबर नहीं मिलेंगे. ऑन 3 मार्च 1933 हिटलर पास एन इनेबलिंग एक्ट. मेन पॉइंट हो हिटलर केम इन पावर इनेबलिंग एक्ट की है. 3 मार्च 1933 को उसने एक्ट पास किया नोन एज इनेबलिंग एक्ट. बाय पासिंग दिस एक्ट अब उसने क्या क्या किया, ही ब्रॉट मीडिया, इकोनॉमी, जुडिशरी, ईच एंड एवरीथिंग अंडर हिज कंट्रोल, आर्मी, सब अपने अंडर ले गया. और साथ में ही सस्पेंडेड द सिविल राइट्स दैट वर गिवन टू द पीपल बाय वेमर रिपब्लिक. उसने वो राइट्स भी लोगों के सस्पेंड कर दिए. तो इन दिस वे हिटलर बिकेम डिक्टेटर इन जर्मनी एंड बिकेम पावरफुल. सारा कुछ अपने अंडर किया तो ही बिकेम पावरफुल. लोगों के राइट्स तक सस्पेंड किए जो कि वेमर रिपब्लिक ने दिए थे, बट पीपल सेड नथिंग क्योंकि वो तो हिटलर के फॉलोअर बने हुए थे. राइट्स तक उन्होंने अपने जाने दिए, उनको कुछ बुरा नहीं लगा. उनको था कि हिटलर उनके लिए भगवान है, मैसेंजर सेंट बाय गॉड है, तो दैट्स व्हाई. तो उनके राइट्स भी गए, लोगों को कुछ बुरा नहीं लगा. नेक्स्ट, अब हिटलर पावर में आ गया. ठीक है, अब हिटलर चाहता था कि पूरी जर्मनी में उसी का होल्ड हो. फॉर दिस उसने बच्चों की स्कूलिंग पे नजर रखी. सबसे पहले उसने स्कूल जाने वाले बच्चों पे अपना होल्ड रखा. उसने आर्यन बच्चों को सेपरेट किया. आर्यन बच्चे मीन्स प्योर ब्लडेड जर्मन, नॉर्डिक जर्मन आर्यन चिल्ड्रन.
प्योर ब्लडेड जर्मन, मदर फादर दोनों जर्मन, एंड ज्यूज, जिप्सीज, ब्लैक्स, ये सब उसने उनके साथ डिस्क्रिमिनेट किया. अब स्कूल्स में क्या होता था, ही डिडंट अलो द आर्यन चिल्ड्रन टू प्ले विद ज्यूज चिल्ड्रन. आर्यन चिल्ड्रन सैट ऑन द बेंचेस वेयर ज्यूज चिल्ड्रन हैड टू स्टैंड एट द बैक. ज्यूज टीचर्स वर एक्सपेल्ड फ्रॉम द स्कूल. तो इस वजह से हिटलर ने बच्चों की स्कूलिंग पे नजर रखी, रेशियल साइंस सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस किया. फ्रॉम द वेरी बिगनिंग चिल्ड्रन वर टॉट टू हेट द ज्यूज, टू वर्शिप हिटलर, ऐसे वाले पाठ पढ़ाए बच्चों को. और साथ में जंग वोल्क कहा गया उसकी स्कूलिंग को. 10 साल के छोटे जितने भी बच्चे थे उनकी स्कूलिंग को कहते थे जंग वोल्क, JUNGVOLK, जंग वोल्क. ठीक है. अब हिटलर वॉन्टेड टू मेक बॉयज आयरन हार्टेड एंड गर्ल्स काइंड हार्टेड, तो उसने बॉक्सिंग कंपल्सरी की इन द स्कूल फॉर आयरन बॉयज. मैंने बोला ही वॉन्टेड टू मेक बॉयज आयरन बॉयज आयरन हार्टेड, तो गर्ल्स को काइंड हार्टेड बनाना चाहता था. दैट्स व्हाई ही मेड बॉक्सिंग कंपल्सरी. ठीक है. एट द एज ऑफ 14, जब 14 के हो जाते हैं, चिल्ड्रन हैड टू डू, आर्यन चिल्ड्रन हैड टू डू फिजिकल लेबर, उनसे फिजिकल लेबर करवाई जाती, बिकॉज हिटलर वॉन्टेड टू मेक दम फिजिकली फिट. अब इन्हीं बच्चों को उसने आर्मी ज्वाइन की, जर्मन आर्मी ज्वाइन करवाई. तो इट मीन्स जो आर्मी के सोल्जर्स, जितने भी सोल्जर्स आर्मी में आए वो सारे हिटलर के फॉलोअर थे, एंड सब ज्यूज से नफरत करते थे, बिकॉज इन द स्कूल्स दे वर टॉट हेटेड द ज्यूज एंड वर्शिप हिटलर. तो वैसे भी ये लोग आयरन हार्टेड स्ट्रॉन्ग थे, क्योंकि बॉक्सिंग और साथ में फिजिकल लेबर करके आए थे. तो दीज पीपल वर स्ट्रॉन्ग एंड फिजिकली फिट, एंड क्योंकि हिटलर फिजिकली फिट लोग बनाना चाहता था सब जर्मन के लोगों को, तो तभी तो वो जो लोग फिजिकली फिट नहीं थे, मेंटली फिट नहीं थे, उनको कहता होता था नो राइट टू लिव ऑन दिस अर्थ. तो नाजी जर्मनी में कैसे कैसे डिस्क्रिमिनेट किया गया लोगों के साथ, तो स्कूलिंग वाले बच्चों पे अपनी नजर रखी, उनको अपने अंडर किया. नेक्स्ट, हिटलर ने रिकंस्ट्रक्शन की जर्मनी की. जो जो प्रोमिसेस किए ही फुलफिल्ड दोज प्रोमिसेस, ही रिकंस्ट्रक्टेड नाजी जर्मनी. ठीक है. इसके लिए उसने अपना एक इकोनॉमिस्ट जिल्मर शैक को सारी ड्यूटी दी. तो फिर उसको भी डिसमिस कर दिया, क्योंकि वो उसके व्यूज उसके साथ मैच नहीं किए थे. नेक्स्ट हम कहेंगे कि उसने टी पार्टेड पैक्ट साइन किया. किस किस के साथ साइन हुआ? जापान, इटली एंड जर्मनी के साथ. फिर उसने एक स्लोगन भी दिया, ऑस्ट्रिया को इंटेग्रेट कर लिया जर्मनी के साथ. ही इंटेग्रेटेड ऑस्ट्रिया एंड जर्मनी एंड गेव द स्लोगन. देखो कितनी चलाकी, कि ऑस्ट्रिया उसकी बर्थ प्लेस थी, तो ही इंटेग्रेटेड ऑस्ट्रिया एंड जर्मनी, दोनों को इकट्ठा किया एंड गेव द स्लोगन वन पीपल वन एम्पायर वन लीडर. कल को हमारे प्राइम मिनिस्टर मिस्टर मोदी पाकिस्तान को इंटेग्रेट करके स्लोगन दे रहे वन पीपल वन एम्पायर वन लीडर, एंड लीडर इज प्राइम मिनिस्टर मोदी. तो अपने आप सोचो, ये चलाकी है ना, कि उनके भी लीडर बन गए. तो ऑस्ट्रिया का भी लीडर कौन बन के बैठ गया? हिटलर. वन पीपल वन एम्पायर वन लीडर, ऐसा वाला काम ऑस्ट्रिया के साथ किया, इसकी बर्थ प्लेस थी. तो हिटलर ने इंटेग्रेट किया ऑस्ट्रिया एंड जर्मनी को, इंटेग्रेटेड ऑस्ट्रिया एंड जर्मनी की पार्टी तक किया साइन, एंड साथ में सोवियत यूनियन पे भी अटैक किया, जो कि इसका बहुत बड़ा एक ब्लंडर था. यही बाद में प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई, और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी जब हारा तो जर्मनी को बहुत लॉस, ये जापान इसके साथ था, तो जापान को भी इसका लॉस सहना पड़ा, बिकॉज जापान की टू सिटीज हिरोशिमा एंड नागासाकी पे यूएस ड्रॉप एटम बम्स. ठीक है. तो इस वजह से आपका ये आ जाता है रिकंस्ट्रक्शन. अब रिकंस्ट्रक्शन के बाद आपको एक तो करना है इकोनॉमिक क्राइसिस. इकोनॉमिक क्राइसिस का आप अपने आप बना सकते हो, मैंने पहले भी बता दिया थोड़ा सा, वो सारा कवर करके फिर आप बता सकते हो कि यूएस को इस पे तरस आया था जर्मनी को. यूएस वांटेड टू हेल्प जर्मनी, यूएस हेल्प करना चाहता था. यूएस डिसाइडेड टू साइन द वेस्ट प्लान विद जर्मनी. इट वॉज शॉर्ट टर्म लोन. यूएस वॉन्टेड टू गिव शॉर्ट टर्म लोन टू जर्मनी, बट ऑल दिस वॉज बिल्ट ऑन सैंड, रेत के पहाड़ के ऊपर बना था. दे कीप ऑन शिफ्टिंग ना, ये भी शिफ्ट हो गया आइडिया. व्हाट हैपेंड, इकोनॉमिक क्राइसिस केम इन यूएस आल्सो. उनकी वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज क्रैश्ड हो गई थी, एंड यूएस में बैंक्स कोलैप्स, बिजनेस केम डाउन, इंडस्ट्री शट डाउन. अब अगर अपनी कंट्री के ऐसे लाता तो यूएस कैसे जर्मनी की हेल्प करता? तो जर्मनी की पुअर कंडीशन ही रहेगी. तो सारा फिर बाद में हिटलर ने सेटअप किया था, हिटलर रिकंस्ट्रक्टेड जर्मनी. ठीक है. फिर हम कहेंगे कि हिटलर ने सोल्जर्स को भी जॉब दी. जो जो उसके प्रोमिसेस थे, इंडस्ट्रियल टाउन भी वापस लेके आया, नंबर ऑफ सोल्जर्स भी इंक्रीज किए, इंडस्ट्रियल टाउन वापस लेके आया, सब कुछ उसने किया. अब
हो ही प्रीस्ट हेटर्ड फॉर ज्यूज, उसने नफरत का प्रचार किया, नाजी जर्मनी में नफरत का प्रचार हुआ किसके अगेंस्ट, ज्यूज के अगेंस्ट। वो आपको भी मैंने कल ही करवाया, हो ही प्रीस्ट हेटर्ड फॉर ज्यूज, कैसे कैसे उसने प्रचार किया, डॉक्यूमेंट्रीज बनाई, डॉक्यूमेंट्री फिल्म बना के बच्चों को दिखाई, आर्यन बच्चों को, ज्यूज को मनी के बैग के ऊपर बैठे दिखाया। इसका मतलब क्या है कि पैसे के लिए वो कोई भी क्राइम कर सकते हैं, मर्डर तक कर सकते हैं, ऐसे वाले करेक्टर्स ज्यूज के दिखाए आर्यन बच्चों को। और ज्यूज को उसने हमेशा लो रैंक पे रखा, ही कंसिडर्ड देम अनडिजायरेबल अगेंस्ट द विश ऑफ गॉड, ठीक है। तो ही ऑलवेज कंसिडर्ड आर्यन डिजायरेबल एंड केप्ट देम एट टॉप रैंक। तो इस वजह से हिटलर लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेट करता गया। क्रिस्टल्स भी जो थे, दे आल्सो हेटेड द ज्यूज बिकॉज़ दे कंसीडर्ड ज्यूज रिस्पांसिबल फॉर द क्रूसिफिकेशन ऑफ जीसस क्राइस्ट। तो इस वजह से ज्यूज के साथ नफरत बढ़ती गई। ज्यूज वर फोर्स्ड टू लीव द नाजी जर्मनी इफ दे नॉट दे वर सेंट टू गैस चैम्बर्स एंड वेयर मास किलिंग वाज डन। तो ऐसे वाले काम हिटलर ने ज्यूज के लिए नफरत के प्रचार किए। नेक्स्ट, तो फिर हम बताएंगे हिटलर के अंडर जर्मनी एक रेशियल स्टेट थी। यस, रेशियल स्टेट थी। ऐसा क्या हुआ, रेशियल साइंस सब्जेक्ट आप पहले ही पढ़ के आए हो, उसने इंट्रोड्यूस किया, डिस्क्रिमिनेट करता था ज्यूज के साथ, ज्यूज जिप्सीज ब्लैक्स के साथ ही डिस्क्रिमिनेटेड दैन, ठीक है। तो नाजी जर्मनी एक रेशियल स्टेट बन के रह चुकी थी। फिर हम बताएंगे कि ज्यूज वर द वर्स्ट सफरर, रेशियल एक्सपर्ट्स को अपॉइंट किया गया। जब एक बच्चा पैदा होता था तो चाइल्ड हैड टू क्लियर द रेशियल टेस्ट, न्यूली बोर्न बेबी को रेशियल टेस्ट क्लियर करना पड़ता था। तो वो बच्चा दे देते थे रेशियल एक्सपर्ट को, तो उस बच्चे का टेस्ट एग्जामिन करते, चेक करते, अगर तो वो बच्चा प्योर ब्लडेड होता देन वो बच्चा मदर को मिलता, अगर वो प्योर ब्लडेड नहीं होता देन वो जितने भी बच्चे होते थे प्योर ब्लडेड नहीं होते थे दे वर सेंट टू ऑर्फनेजेस, उन्हें अनाथ आश्रम भेज दिया जाता था। तो दिस वॉज डन बाई हिटलर। तो अंडर हिटलर जर्मनी वॉज अ रेशियल स्टेट, वो नहीं चाहता था ज्यूज का नंबर बड़े जर्मनी में। अंडर हिटलर जर्मनी वॉज पुलिस स्टेट, अभी मैंने कल ही पढ़ाया पुलिस स्टेट भी थी, गेस्टापो को जगह जगह पॉइंट किया था, गेस्टापो सीक्रेट पुलिस थी हिटलर की, एंड केप्ट एन आई ऑन द पीपल, पीपल हैड नो राइट टू से एनीथिंग अगेंस्ट हिटलर, इफ दे कॉट दे वर गिवन स्ट्रिक्ट पनिशमेंट, दे वर सेंट टू गैस चैम्बर्स, गिवन स्ट्रिक्ट पनिशमेंट बाय द गेस्टापो। इनकी गैस वैन्स होती थी, उसमें ले जाते थे इन लोगों को। तो इट मींस अंडर हिटलर जर्मनी वाज अ पुलिस स्टेट। इन दिस वे वी कैन से हिटलर एस्टैब्लिश्ड हिज फुल कंट्रोल ओवर द पीपल ऑफ जर्मनी। अगर यही क्वेश्चन फॉर्म बन के आ जाए, हाउ कैन हाउ हिटलर एस्टैब्लिश्ड हिज फुल कंट्रोल ओवर द पीपल ऑफ जर्मनी, हिटलर ने अपना पूरा कंट्रोल जर्मनी के लोगों के ऊपर कैसा बनाया, इनेबलिंग एक्ट बताओ, कि मीडिया उसके अंदर, इकोनॉमी उसके अंदर, जुडिशरी उसके अंदर, पुलिस उसके अंदर, आर्मी उसके अंदर, हर चीज तो उसके अंदर थी। पीपल हैड नो गेस्टापोस उसने अपॉइंट किए हुए थे, पीपल हैड नो राइट टू से एनीथिंग अगेंस्ट हिटलर, दैट्स व्हाई ही एस्टैब्लिश्ड हिज फुल कंट्रोल ओवर नाजी जर्मनी, उसने लोगों के ऊपर फुल कंट्रोल रखा हुआ था। सम आर्यंस हैड सिंपथीज विद ज्यूज बट दे डिड नथिंग फॉर देम बिकॉज दे वर अफ्रेड फ्रॉम नाजीज। तो इट मीन्स हिटलर का फुल कंट्रोल था अपने लोगों के ऊपर, ठीक है, उसने उनके सिविल राइट्स तक सस्पेंड कर दिए थे। तो इस वजह से आप ये वाला टॉपिक कर सकते हो कि नेक्स्ट आपने किया होलोकास्ट। होलोकास्ट तो सबको ही पता है, मास किलिंग ऑफ नाजीज, ओ सॉरी फिर मैं नाजीज बोल जाती हूँ, मास किलिंग ऑफ ज्यूज अंडर नाजीज इज नोन एज होलोकास्ट। अब होलोकास्ट में आपको कल मैंने बताया था 6 मिलियन ज्यूज, इनोसेंट ज्यूज को उसने मारा, he massacred 6 मिलियन ज्यूज, इनोसेंट ज्यूज बाय सेंडिंग देम टू गैस चैम्बर्स। फिर आप बताओगे कि ज्यूज को फोर्स किया जाता था यहाँ से चले जाओ, अगर नहीं जाते उन्हें पनिशमेंट्स देते। तो गेस्टापोस जगह जगह घूमते थे और उनको पकड़ के गैस वैन्स में ले जाते थे। फिर प्रोपोगंडा क्या था, उस आर्ट ऑफ प्रोपोगंडा, यूज सीक्रेट वर्ड्स, स्पेशल वर्ड्स सच एज टेक देम फॉर स्पेशल ट्रीटमेंट, टेक देम फॉर फाइनल सॉल्यूशन, ऐसे वाले वर्ड्स यूज करता था व्हाइल सेंडिंग पीपल टू गैस चैम्बर्स। सभी वर्ड को पता ही नहीं चला what is going happening in Nazi Germany with the Jews because media was under tha uski news hi nahi bahar gayi, and while sending Jews to gas chambers he said take them for special treatment, aur वैसे भी इसके जो थे gas chambers just wo kaise ke kis kaise dikhte the washrooms ki tarah having showers, but farak kya tha, un showers mein se pani ki jagah kya aata tha, unme se gas aati thi,
तो दिस इज अबाउट हिटलर, व्हाट हिटलर डिड विद द ज्यूज. अभी मैंने जो करवाया नॉलेज ऑफ होलोकास्ट, कैसे पता चला? एविडेंसेस मिले. उन्होंने तो अपनी तरफ से एविडेंसेस को खत्म किया बाय बर्निंग ऑल द एविडेंसेस, बट एविडेंसेस फिर भी मिले. लोगों ने डायरीज लिखी, मिल्क कैन में डाली, डक देम इन द अर्थ. वही एविडेंसेस बाद में मिले हैं कि हाउ पीपल वर किल्ड, हाउ पीपल हैड टू फेस लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स, हाउ दे वर वर्स्ट सफरर इन नाजी जर्मनी. तो बाद में नाजीज का एंड क्या हुआ? सुसाइड. मैनी ऑफ द नाजीज कमिटेड, नाजी ऑफिशियल्स कमिटेड सुसाइड. हिटलर के फाइनेंशियल और फाइनेंस मिनिस्टर ने भी सुसाइड किया था. हिटलर हिमसेल्फ कमिटेड सुसाइड विद हिज बिलवड. तो नाजीज ने खुद सुसाइड कमिट किए थे बिकॉज इनको था कि अगर खुद नहीं मारेंगे तो इनको ज्यूज मार देंगे. तो दिस इज अबाउट द होल चैप्टर. अब मुझे नहीं लगता